نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہیں آپ سب کے؟ الحمدللہ. الحمدللہ. زبان کے غلط استعمال میں ایک چیز جھوٹی گواہی بھی شامل ہے. جھوٹی گواہی کبیرہ گناہوں میں سے ہے. عن انس رضی اللہ عنہ قال سئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن الكبائر قال الاشراك باللہ وعقوق الوالدین وقتل النفس وشہادۃ الزور. سیدنا انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کبیرہ گناہوں کے متعلق پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانا, والدین کی نافرمانی کرنا, کسی کو قتل کرنا اور جھوٹی گواہی دینا. پھر جھوٹی گواہیوں کا پھیل جانا. سیدہ عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بہتر میرے زمانے کے لوگ ہیں, پھر وہ لوگ جو اس کے بعد ہوں گے, پھر وہ لوگ جو اس کے بعد ہوں گے, اور اس کے بعد ایسے لوگ آئیں گے جو قسم سے پہلے گواہی دیں گے اور گواہی سے پہلے قسم کھائیں گے, گویا یہ بہتر نہیں ہوں گے. قسمیں کھانا پسندیدہ نہیں. پھر اسی طرح سے زبان کے غلط استعمال میں احسان جتانا بھی شامل ہے, کیونکہ وہ بھی زبان سے بھی جتایا جاتا ہے. احسان جتانے سے صدقہ ضائع ہو جاتا ہے. سورۃ البقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی کالذی ینفق مالہ رئاء الناس ولا یؤمن باللہ والیوم الآخر فمثلہ کمثل صفوان علیہ تراب فأصابہ وابل فترکہ صلدا لا یقدرون علی شیء مما کسبوا واللہ لا یہدی القوم الکافرین. اے ایمان والو, اپنے صدقات کو احسان جتلا کر اور دکھ پہنچا کر ضائع مت کرو. جیسے وہ شخص ضائع کرتا ہے جو اپنا مال لوگوں کو دکھانے کی خاطر خرچ کرتا ہے اور اللہ اور روز آخرت پر ایمان نہیں رکھتا, ایسے شخص کی مثال یوں ہے جیسے ایک صاف اور چکنا پتھر ہو جس پر مٹی کی تہ جمی ہو, پھر اس پر زور کی بارش برسے تو مٹی بہ گئی اور پتھر کا پتھر باقی رہ گیا. اس طرح خرچ کرنے سے اگر وہ کچھ کمانے یعنی کچھ ثواب کماتے بھی ہیں تو بھی ان کے ہاتھ کچھ نہ آئے گا, اور اللہ کافروں کو سیدھی راہ نہیں دکھاتا. پھر یہ بھی یاد رکھنے کی بات ہے کہ احسان جتلانے والے کی کسی عبادت کو قبول نہ کیا جائے گا. عن ابی امامہ مرفوعا ثلاثۃ لا یقبل اللہ منہم صرفا ولا عدلا عاق ومنان ومکذب بالقدر. سیدنا ابو امامہ رضی اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اللہ تین قسم کے افراد کی نہ فرضی عبادت قبول کرتا ہے نہ نفلی. والدین کا نافرمان, احسان جتلانے والا, اور تقدیر کو جھٹلانے والا. پھر احسان جتلانے والے کا قیامت کے دن انجام. عن ابی ذر عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامہ المنان الذی لا یعطی شیئا الا منہ والمنفق سلعت بالحلف الفاجر والمبسل ازارہ. سیدنا ابو ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
तीन आदमियों से अल्लाह अज़्ज़ा वजल क़यामत के दिन बात नहीं करेगा। पहला वो जो बहुत ज़्यादा एहसान जितलाने वाला है कि वो एहसान जितलाए बगैर कोई चीज़ देने को तैयार नहीं। दूसरा वो जो झूठी कसम खाकर सामान बेचता है। और तीसरा वो आदमी जो अपने तहबंद को टखनों से नीचे लटकाता है, यानी तकब्बुर की नीयत से। عن ابي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاثه لا يكلمهم الله يوم القيامه ولا ينظر اليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم قلت يا رسول الله من هم فقد خابوا وخسروا قال المنان والمبسل والمنفق سلعته بالحلف الفاجر سيدنا ابو ذر رضي الله عنه فرماتے ہیں کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا तीन किस्म के आदमी ऐसे होंगे जिनसे अल्लाह ताला कयामत के दिन बात ना करेगा, ना उन्हें देखे और ना उनका तज़किया करेगा, और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब होगा। मैंने अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल, ये कौन लोग हैं? ये तो नुकसान और खसारे में पड़ गए। आपने फरमाया, बहुत एहसान जितलाने वाला और तहबंद नीचे लटकाने वाला और झूठी कसम खाकर अपना सामान बेचने वाला। गोया सिर्फ ज़बान से निकले हुए एक कलमे ने इनको कितना बड़ा नुकसान पहुंचाया। कभी जाने अनजाने में, कॉन्शियसली या फिर जैसे भी, हम मुंह से ऐसा जुमला निकाल जाते हैं कि जिस पर हमने एहसान किया होता है उसको ये फील होता है कि मुझे जितलाया जा रहा है। बहुत ज़्यादा मोहतात रवैया अपनाने की ज़रूरत है ज़बान के इस्तेमाल में। ये वही बहुत बड़ी है ना, अल्लाह क़यामत के दिन बात ना करेगा, ना देखेगा, ना तज़किया करेगा, दर्दनाक अजाब होगा, तो फिर पीछे रह क्या गया? ना नफली इबादत कबूल, ना फर्जी। फिर जन्नत से महरूमी का सबब भी है। सैयदना अब्दुल्लाह बिन अमर रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एहसान जितलाने वाला, माँ बाप का नाफरमान और आदि शराबी जन्नत में नहीं जाएंगे। फिर ज़बान के गलत इस्तेमाल में बहस व मुबाहसा की आदत भी शामिल है। बेकार बहस व मुबाहसा जहन्नुम में ले जाने का बायस है। कुरान पाक में अल्लाह ताला सूरतुल मुदस्सिर में फरमाते हैं, मा सलकाकुम फी सकर कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन वलम नकु नुतइमुल मिस्कीन वकुन्ना नखूज़ु मअल खाइज़ीन। जब जहन्नमियों से पूछा जाएगा कि तुम्हें क्या चीज़ जहन्नुम में ले गई, वो कहेंगे, हम नमाज न पढ़ते थे, हम मिस्कीन को खाना न खिलाते थे, और हम बेहूदा बहस करने वालों के साथ मिलकर बहस किया करते थे। यूज़लेस, हर बात को लंबा करना, बहुत सवाल करके बहस में पड़ जाना, लंबी चौड़ी बातें बिला वजह के नुक्ते निकाल के उन पर डिस्कशन करते रहना, जिनका दीन और दुनिया के साथ कोई फायदे का ताल्लुक नहीं। इसी तरह सैयदना हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु भी फरमाते हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लम को फरमाते हुए सुना, इल्म इसलिए ना हासिल करो कि तुम उलमा के सामने फ़ख्र करो या जाहिलों से बहस व तकरार करो या लोगों को अपनी तरफ माइल करो, इसलिए जो ऐसा करता है वो आग में जाएगा। तो जाहिलों से बहस व तकरार करना ये भी ज़बान की आफतों में शामिल है। फिर याद रखिए कि ज़बान के इस्तेमाल में बुराइयों का तज़करा करते रहना या मुजाहिरा करते रहना ये एक नाकाबिले माफ़ी गुनाह है जो फिर ज़बान से ही सरज़द होता है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी तमाम उम्मत को माफ़ कर दिया जाएगा सिवाय गुनाहों को खुल्लम खुल्ला करने वालों के। और गुनाहों को खुल्लम खुला करने में यह भी शामिल है कि एक शख्स रात को कोई गुनाह करे और अल्लाह इसके गुनाह को छुपा दे, उस पर पर्दा डाले रखे, मगर सुबह होने पर वो कहने लगे, ऐ फलां, मैंने कल रात फलां फलां बुरा काम किया था। रात गुजर गई थी, उसके रब ने उसका गुनाह छुपाए रखा था, लेकिन जब सुबह हुई तो वह खुद अल्लाह के पर्दे को खोलने लगा। अल्लाहु अकबर। और ये काम उसने अपनी ज़ुबान से किया। गोया अपनी बुराइयों का तज़करा करना, मुजाहिरा करना जहर से, व इन्ना मिनल मुजाहरती
أن يعمل الرجل بالليل عملا ثم يصبح وقد ستر الله عليه. सिर्री और जहरी नमाजों के बारे में आपने सुना होगा ना, तो जहरी नमाजें वो होती हैं जिनमें तलावत ऊंची आवाज़ से की जाए, उसी से है मुजाहिरा। तो गोया अपनी ज़बान को खोलना, अपने गुनाहों के तस्करे करना, ये भी ज़बान की आफतों में से है। फिर इसी तरह ज़बान को दुरुस्त इस्तेमाल में लाना ज़रूरी है। जिस तरह इसके गलत इस्तेमाल के बारे में हमने जाना कि क्या क्या चीज़ें इसके गलत इस्तेमाल में शामिल हैं, और अगर हम इसके गलत इस्तेमाल से इसको बचाना चाहते हैं तो ज़रूरी है कि हम इसको इसके दुरुस्त इस्तेमाल में मसरूफ़ कर दें, वरना ये गलत इस्तेमाल में चलती रहेगी। सबसे पहला दुरुस्त इस्तेमाल में जो काबिल ज़िक्र काम है वो है अल्लाह का कसरत से ज़िक्र करते रहना। قال الله تعالى في القرآن واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون سورة الجمعة آیت نمبر 10۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور اللہ کو کثرت سے یاد کرو تاکہ تم فلاح پا جاؤ۔ عن ثوبان قال قال عمر یا رسول اللہ ای المال نتخذ قال لیتخذ احدکم قلبا شاکرا ولسانا ذاکرا وزوجة تعینه علی امر الآخرہ۔ अल्लाह अकबर। सैयदना सुबान रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है, उन्होंने कहा सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ की ए अल्लाह के रसूल, हम कौन सा माल अपने पास रखें, हमें किस माल की ज़रूरत है, हम अपने पास क्या संभाल के रखें, क्या जमा रखें। हाँ, आपने फरमाया शुक्रगुजार दिल, शुक्रगुजार दिल, जिक्र करने वाली ज़ुबान, और ऐसी बीवी जो उमूर आखरत पर इसकी मदद करने वाली हो। बहुत बड़ा मालो मता मिल गया अगर इंसान को शुक्र करने वाली करने वाला दिल और ज़िक्र करने वाली ज़बान मिल गई, और बहुत कम माल के साथ भी, बहुत कम आसाइश दुनिया के साथ भी बहुत खुश नसीब और अल्लाह की नज़र में बहुत ही मालदार है वो इंसान जिसके पास शुक्र करने वाला दिल है, अल्लाह की याद से तर रहने वाली ज़ुबान है। गोया ज़बान के दुरुस्त इस्तेमाल में लिसानन ज़ाकिरन, हमें देखना चाहिए कि हम अपनी ज़बान को ज़्यादातर किस चीज़ का आदि कर रहे हैं। यानी कुछ अल्फाज लोगों के, आपने देखा होगा कुछ जुमले कुछ लोगों की आदत होते हैं, या कुछ अल्फाज उन लोगों का तकिया कलाम होते हैं, कुछ लोग हर बात पे कसम खाते हैं। ये क्यों होता है? ये सब इसलिए होता है कि उन्होंने अपनी ज़बान को इसके लिए आदि किया होता है। तो एक मोमिन की ज़बान अल्लाह के ज़िक्र की आदि हो, कसरत से अल्लाह का ज़िक्र करने वाली हो, उठते बैठते सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह अल्लाहु अकबर और भलाई के कलिमात। सैयदना अब्दुल्लाह बिन बिस्र रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि एक अराबी ने रसूलुल्लाह सल्लम से अर्ज़ किया कि इस्लाम में नेक आमाल बहुत ज़्यादा हैं, यानी मैं इन सबको कमा हक़ अदा नहीं कर सकता, मुझे एक बात बता दीजिए जिसे मैं मजबूती से पकड़ लूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारी जुबान हर वक्त अल्लाह अज़्ज़ा वजल के जिक्र से तर रहे। गोया अपनी जुबान को अल्लाह के जिक्र से तर रखना ऐसा अमल है जो इंसान को मजबूती से पकड़े रखना चाहिए, और ऐसा अमल है जो बहुत सारे नेक अमल की जगह पर अपनाया जा सकता है। इसी तरह सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु की रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के रास्ते में चल रहे थे, आप एक पहाड़ पर से गुजरे जिसे जमदान कहा जाता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चलते रहो, ये जमदान है। मुफर्रिदून सबक ले गए, सबकत ले गए, आगे निकल गए। उन्होंने पूछा है अल्लाह के रसूल मुफर्रिदून कौन है? आपने फरमाया अल्लाह का बहुत जिक्र करने वाले मर्द और औरतें, और एक रवायत में है जो अल्लाह के जिक्र में मशगूल रहते हैं। गोया दुनिया में भी हम मुकाबले में रहते हैं ना, फलां चीज में आगे निकल जाएं, फलां से आगे निकल जाएं, फलां काम में कंपैरिजन चलते रहते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुफर्रिदून आगे निकल गए,
वो तो बहुत बुलंद दर्जात तक पहुंच गए, या अल्लाह की नज़र में बहुत अच्छे बन गए, या उनके जन्नत में दर्जात बढ़ जाएंगे। और वो कौन से होंगे? अल्लाह का बहुत जिक्र करने वाले मर्द और औरतें। अहले जन्नत भी हसरत करेंगे ना, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस को याद कीजिए जिसमें आपने फरमाया था कि अहले जन्नत हसरत करेंगे। तो सहाबा किराम ने पूछा, अल्लाह के नबी जन्नत में भी हसरत होगी? तो आपने फरमाया, हाँ, अहले जन्नत उन लम्हात पर हसरत करेंगे जो उन्होंने अल्लाह के जिक्र के बगैर गुजार दिए थे जिंदगी में। तो गोया अल्लाह का बहुत जिक्र करने वाले मर्द और औरतें वो हसरत का शिकार जन्नत में भी नहीं होंगे, वरना उनके अलावा लोग जन्नत में जाके भी हसरत का शिकार हो जाएंगे। फिर इसी तरह तलावत है कुरान में अपनी जुबान को मशगूल रखना। सैयदना अबू जर रजी अल्लाह अन्हु से रवायत है, कहते हैं कि मैंने कहा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे कोई नसीहत कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम पर अल्लाह का तकवा लाजिम है, क्योंकि वो तुम्हारे सब कामों की बुनियाद है। मैंने कहा, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मजीद वसीयत कीजिए। आपने फरमाया, तलावत कुरान को अपने लिए ज़रूरी समझो, क्योंकि ये तुम्हारे लिए ज़मीन पर नूर का सबब और आसमान में ज़खीरा होगा। और तलावत कुरान मजीद किस से की जाती है? ज़ुबान से। गोया तलावत कुरान को अपने लिए ज़रूरी समझो, अलैक भी तिलावत कुरान, इसको मामूली नहीं समझना चाहिए, इसको ऑप्शंस में नहीं रखना चाहिए। एक मोमिन की ज़िंदगी में कुरान की तलावत गौर व फिक्र तरजीह अव्वल पे होती है, क्योंकि ये तुम्हारे लिए ज़मीन पर नूर का सबब है। हम सबका ईमान है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर कॉल बिल्कुल सच्चा है। और कुरान पाक में भी अल्लाह ताला कहते हैं ना कि जो कुरान से हदायत लेते हैं, कुरान की तरफ आते हैं, तो उस आयत का मफहूम यही है कि अल्लाह ताला दुनिया की ज़िंदगी में भी उनको नूर अता कर देते हैं और आसमान में ज़खीरा होगा, यानी कोई ख़जाने की तरह तुम्हें मिल जाएगा, बहुत इकट्ठा किया हुआ जैसे कहीं कुछ। फिर अमल बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर। वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदउना इलल खैरि व यामुरून बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। और लाजिम है कि तुम में एक ऐसी जमात हो जो नेकी की तरफ दावत दे और अच्छे काम का हुक्म दे और बुराई से मना करे, यही लोग फलाह पाने वाले हैं। एक और जगह अल्लाह ताला ने फरमाया, और मोमिन मर्द और मोमिन औरतें, इनके बाज के दोस्त हैं, वो नेकी का हुक्म देते हैं और बुराई से मना करते हैं। तो ये दोनों काम किससे होते हैं? ज़बान से होते हैं। फिर सैयदना हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह अन्हु की रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम उस ज़ात की जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम ज़रूर अमल बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करते रहो, वरना करीब है कि अल्लाह ताला तुम लोगों पर अजाब भेज दे, फिर तुम इससे दुआएं मांगो और वो तुमसे कबूल न करें। तो अगर हमारी ज़ुबान गैर ज़रूरी कामों में उलझी हुई है और वहाँ से उसे फुर्सत नहीं, तो अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करने की, यानी एक हर काम का टैलेंट है ना, और रूटीन है और आदत है और एक ऐसी चीज़ है कि हम फारिग करते हैं उस काम के लिए अपनी ज़बान को, फिर कहीं ना कहीं से आपको पीछे कटौती भी करनी पड़ती। सैयदना अबू शुरैह खज़ाई रज़ी अल्लाह अन्हु रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह और योम आखरत पर ईमान रखता हो उसे चाहिए कि अपने हमसाये से अच्छा सलूक करे, और जो शख्स अल्लाह और योम आखरत पर ईमान रखता हो उसे चाहिए कि अपने मेहमान का इकराम करे, और जो शख्स अल्लाह और योम आखरत पर ईमान रखता हो उसे चाहिए कि अच्छी बात कहे वरना खामोश रहे। तो खैर की दो किस्म की खैर होती है, दो अकसाम हैं खैर की। एक है अल खैरु फिल मकाल नफ्सी, खुद बिनफ्सी ही अच्छी बात, यानी खुद बात ही अच्छी है, खैर पे मबनी, खैर वाली,
तो जहाँ तक अच्छी बात का ताल्लुक है तो वो इस तरह के वो अल्लाह का जिक्र करे, तस्बीह और तहमीद करे, कुरान की तलावत करे, इल्म सिखाए, नेकी का हुक्म दे, बुराई से मना करे, ये सब कुछ फी जाती ही खैर है। और दूसरी अलखैरु लिगैरी ही, दूसरों के फ़ायदे की बात हो तो जहाँ तक इस खैर का ताल्लुक है जो फी जाती ही नहीं बल्कि लिगैरी ही होती है, वो ये है कि वो ऐसी बात कहे जो फी जाती ही खैर तो नहीं लेकिन हम नशीनों को खुश करने के लिए या उनमें खुशी दाखिल करने के लिए वो खैर बन जाती है। तो ये भी एक खैर है क्योंकि इसके नतीजे में उन्स पैदा होता है, वहशत बाकी नहीं रहती, उल्फत हासिल होती है। क्योंकि अगर आप कुछ लोगों के साथ बैठ जाएं और आपको कोई ऐसी बात ना मिले जो फी जाती ही खैर हो, और अगर आप पूरी मजलिस में खामोश बैठे रहें, वहाँ तस्बीहात करने वाला तो माहौल नहीं, आप सबको तस्बीहात कर करा नहीं सकते, बस चुप करके बैठे रहें, तो इसमें फिर क्या होगा कि एक वहशत और अदम उल्फत पाई जाएगी, यानी आप उनसे अजनबी अजनबी होंगे। लेकिन आपको किसी ऐसी बात के साथ गुफ्तगू करनी चाहिए जो फी जाती ही खैर ना हो, तस्बीहात पे बेशक मुश्तमिल ना भी हो, ताकि इसकी वजह से हम मजलिस लोगों के दिल खुश हो जाएं। तो ये लिगैरी ही खैर की बात है, गोया कोई अच्छी किसी अच्छे टॉपिक पे अच्छे अल्फाज के साथ उनको उनसियत महसूस कराने के लिए, उनका हिस्सा बनने के लिए, उनको अजनबियत महसूस न कराने के लिए कोई भी हल्की सी ऐसी बात जो फिर बहरहाल शर पे मबनी ना हो और उनके लिए और आपके लिए खैर का बाइस हो। सैयदना हुजैमी से रवायत है, उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी नेकी को करते हुए उसको मामूली ना समझो अगरचे तुम अपने मुसलमान भाई को कुशादा चेहरे से ही क्यों ना मिलो। यानी इतनी सी नेकी कि कुशादा चेहरे से मिलना है, और खा किसी तनहा आदमी की घबराहट उसके साथ रहकर दूर कर दो, अच्छी कंपनी उसको दे दो। फिर ऐसी बात ना करना जिस पर माजरत करनी पड़े। अन अनस इब्न मालिक मरफूअन इय्याका व कुल्ल मा युतज़रु मिन, सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु से मरफू रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर उस बात से गुरेज करो जिससे माजरत करनी पड़े, बाद में सॉरी बोलना पड़े, पहले ही सोच समझ के बोलो, ये भी ज़बान के अच्छे इस्तेमाल में शामिल है। फिर अच्छी बात से दूसरों को खुश करना भी ज़बान की नेकी है। सैयदना इब्ने मुनकदिर रज़ी अल्लाह अन्हु रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन को खुश करना उसका कर्ज उतार देना, अदा कर देना, उसकी ज़रूरत पूरी करना और उससे किसी मुसीबत को दूर करना अफजल आमाल में से है, अफजल आमाल में से। एक तो फी ज़ाती ही इबादात हैं, तस्बीहात हैं, और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो फी ज़ाती ही तो नहीं लिगैर ही ऐसे काम हैं जो खैर को फैलाने वाले हैं, खुशी बांटने वाले हैं, वो सब काम भी अफजल आमाल में से हैं। फिर बच्चों को खुश करने के लिए प्यार से कुछ बोलना। अन अनस मरफूअन काना युलाइबु ज़ैनब बिन्त उम्मि सलमा वह यकूलु या ज़ुवैनब मरारन, सैयदना अनस मरफूअन रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ैनब बिन्त उम्मे सलमा के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ैनब बिन्त उम्मे सलमा के साथ खेलते थे और उन्हें बार बार पुकारते ए ज़ुवैनब, यानी छोटी ज़ैनब, इसम तस्गीर का सीगा, प्यार से खुश करने के लिए। तो गोया किसी को प्यार से खुश करने के लिए कुछ बोल देना भी ज़बान की अच्छी आदात में से है। फिर बच्चों की ज़ुबान में उनके लिबास की तारीफ़ करना और दुआ देना। सैयदा उम्मे खालिद बिनते खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाती हैं कि मैंने अपने वालिद के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मैं आई और पीले रंग की कमीज पहने हुई थी, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सना सना, अब्दुल्ला का बयान है कि सना हबशी ज़बान में उम्दा चीज़ को कहते हैं। तो उम्मे खालिद का बयान है कि मैं मोहर नबूवत से खेलने लगी, मेरे वालिद ने मुझे उठा लिया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसे खेलने दो। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मिनट पर फरमाया, अबली व अखलकी, ये कपड़ा पुराना हो और फट जाए। फिर फरमाया, अबली व अखलकी, ये कपड़ा पुराना हो और फट जाए। फिर फरमाया, अबली व अखलकी, ये कपड़ा पुराना हो और फट जाए। मुराद क्या है कि आप इसको बहुत अच्छे से यूज़ कर सको, ये आपको नसीब हो, आप इसको पहनो,
अब्दुल्लाह का बयान है कि वो कपड़ा बहुत दिनों तक रहा, यानी उसके बाकी रहने का जिक्र किया गया, इतना अल्लाह ने उसमें बरकत दे दी कि बहुत दफ़ा पहना इसको उम्मे खालिद ने। तो दीनदारी का मतलब खुश्क जबानी या कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि उसके बाद आप ज़बान से कोई ऐसा काम नहीं कर सकते या ऐसे अल्फाज इस्तेमाल नहीं कर सकते या ऐसा कुछ बोल नहीं सकते कि जिसके जिससे दूसरों का दिल लगी हो, ख़ास तौर पर बच्चों के साथ। हाँ, उसमें झूठ शामिल ना हो, उसमें शर शामिल ना हो, उसमें गुलूफ शामिल ना हो, जो जितना जैसे है उसके मुताबिक अगर अच्छे अंदाज से, खैर वाले अंदाज से तारीफ़ करना और अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करके खुशी बांटना, माहौल को रिलैक्स करना, ये भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी सुन्नतों में से। फिर बच्चों के साथ दिल लगी। सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम बच्चों से दिल लगी करते थे, यहाँ तक कि मेरे छोटे भाई से फरमाते, ए अबू उमैर, यानी तुम्हारी नगैर, तुम्हारी नुगैर, तुम्हारी चिड़िया का क्या बना। नुगैर उनकी एक चिड़िया का नाम था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, या अबा उमैर मा फ़अला नुगैर, ए अबू उमैर तुम्हारी चिड़िया का क्या बना, वो कैसी है, दाना पानी खा रही है, ठीक है, उड़ती है। फिर बीवी की दिलजोई करते हुए पुकारना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है, वो कहती हैं हबशी लोग मस्जिद में खेल रहे थे, आपने मुझसे फरमाया, या हुमैरा, क्या तुम इनको देखना चाहती हो, मैंने कहा जी हाँ, नि प्यार से हुमैरा बुलाया। फिर दामाद को प्यार से बुलाना। सैयदा सहल बिन साद रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है, उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ातिमा के घर तशरीफ़ लाए रज़ी अल्लाह अन्हा, तो अली रज़ी अल्लाह अन्हा को घर में नहीं पाया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारे चचा का बेटा कहाँ है। उन्होंने कहा मेरे और उनके दरमियान कुछ नागवारी पेश आ गई और वो मुझ पर गुस्सा होकर कहीं बाहर चले गए और मेरे यहाँ कैलूला भी नहीं किया। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स से कहा अली रज़ी अल्लाह अन्हा को तलाश करो कहाँ है। उसने आकर बताया या रसूलुल्लाह मस्जिद में सोए हुए। फिर रसूलुल्लाह सल्लम तशरीफ़ लाए और वो इस हाल में लेटे हुए थे कि चादर उनके पहलू से गिर गई थी और जिस्म पर मट्टी लग गई थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे धूल झाड़ रहे थे और फरमा रहे थे उठो अबू तुराब, उठो अबू तुराब। तुराब मट्टी को बोलते हैं, मट्टी लगवा ली है सारी, उठ जाओ नीचे से। तो जबान को इस तरह से इस्तेमाल करना कि अपने इर्द गिर्द वालों के साथ, अपने रिलेशंस में मोहब्बत और खैर और खुशी और मिठास का माहौल बने, ये भी ज़बान के अच्छे बाबरकत और ख़ूबसूरत इस्तेमाल में से है जिसका हमारी ज़बान को आदी होना चाहिए। फिर दूसरों की दिलजोई के लिए बात करना। अन अब्दिल्लाह इब्न शद्दाद क़ाल समईत अलीयन रज़ियल्लाहु अन्हु यक़ूलु मा रअयतु नबी युफद्दी रजुलन बाद सअद समईतुहु यक़ूलु अर्मी फिदाक अबी व उम्मी। सैयदना अब्दुल्लाह बिन शद्दाद रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं मैंने हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को कहते सुना कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा कि साद रज़ी अल्लाह यानी साद इब्ने अबी वकास के बाद किसी और शख्स के लिए अपने माँ बाप के फिदा होने को फरमाया हो। मैंने आपको ये फरमाते हुए सुना तीर चलाओ मेरे माँ बाप तुम पर फिदा हों। अल्लाह अकबर। तो अपने जूनियर्स के साथ, अपने साथियों के साथ, छोटों के साथ भी ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल, इसमें आप देखें कि कोई शान में कमी नहीं, कोई बड़ापन कहीं नहीं कि मैं किसी को नहीं बल्कि रिगार्ड कर रहे हैं अपने अल्फाज से, अपनी ज़ुबान से, उसके अच्छे इस्तेमाल से। फिर याद रखिए कि अपनी ज़बान को अच्छे इस्तेमाल का आदि बनाना, अच्छी गुफ्तगू का आदि बनाना, ये बड़े बड़े फ़ायदों में से फ़ायदे, यानी इसके बहुत बड़े बड़े फ़ायदे। अच्छी बात से जन्नत मिलने की नवीद है। सूरतुल माईदा में अल्लाह ताला फरमाते हैं وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا جَاءَنَا مِنَ الْحَقِّ وَنَطْمَعُ أَنْ يُدْخِلَنَا رَبُّنَا مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ فَأَثَابَهُمُ اللَّهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ।
और हमें क्या है कि हम अल्लाह पर और उस चीज़ पर ईमान न लाएं जो हमारे पास हक में से आई, और हम ये उम्मीद न रखें कि हमारा रब हमें नेक लोगों के साथ दाखिल कर लेगा। तो अल्लाह ने उसके बदले में जो उन्होंने कहा, उन्हें ऐसे बागात दिए जिनके नीचे से नहरें बहती हैं, इनमें हमेशा रहने वाले हैं, और यही नेकी करने वालों का बदला है। बिमा कालू, जो उन्होंने मुंह से कहा, जो बोला, गोया अल्फाज और अच्छी गुफ्तगु जन्नत में दाखिले का सबब बन सकती है। शैतान से हिफाजत मिलना। وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَغُ بَيْنَهُمْ إِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلْإِنسَانِ عَدُوًّا مُبِينًا। और मेरे बंदों से कह दो, वो बात कहें जो सबसे अच्छी हो, बेशक शैतान उनके दरमियान झगड़ा डालता है, बेशक शैतान हमेशा से इंसान का खुला दुश्मन है। गोया अल्फाज के चुनाव या जुमलों की तरतीब या लबो लहजा या आवाज़ का उतार चढ़ाओ और ज़बान के इस्तेमाल में हमें ये बात जहन में रखनी चाहिए कि शैतान इसके ज़रिए हमारे मामलात लोगों के साथ ख़राब करवा सकता है, तो हमें कॉन्शियस रहना। फिर अच्छी बात करना भी सदका है। सैयदना अबू हुरैरा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छी बात करना सदका है और एक अच्छी बात आग से बचा सकती है। सैयदना आदी बिन हातिम की रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लम ने जहन्नुम का जिक्र किया, उससे पनाह मांगी और चेहरे से नागवारी का इजहार किया। फिर आप सल्लम ने जहन्नुम का जिक्र किया और उससे पनाह मांगी और चेहरे से नागवारी का इजहार किया। फिर आपने फरमाया, जहन्नुम से बचो खाक खजूर का टुकड़ा सदका करके, और अगर ये ना पाओ तो अच्छी बात करके। अच्छी बात, ख़ास तौर पे उन मकामात पे जब अच्छी बात करना मुश्किल हो, कुछ अच्छा ना हो रहा हो आपके साथ, बुराई के जवाब में अच्छी बात, बुरे अल्फाज के जवाब में अच्छे अल्फाज। एक अच्छी बात अल्लाह की खुशनुदी और दराजात की बुलंदी का बायस बन सकती है। सैयदना बिलाल बिन हारिस मुज़नी रज़ी अल्लाह अन्हु रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई शख्स अल्लाह को राज़ी करने वाली एक बात करता है, वो नहीं समझता उसका असर वहाँ तक होगा जहाँ तक हकीकत में हो जाता है, और उसकी वजह से अल्लाह उसके लिए अपनी मुलाकात के दिन तक अपनी रज़ामंदी लिख देता है। सुभान अल्लाह। इसी तरह सैयदना अबू हुरैरा की रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक बंदा अल्लाह की रजामंदी के लिए एक बात जुबान से निकालता है, वो उसे कोई अहमियत नहीं देता, मगर उसकी वजह से अल्लाह उसके दर्जे बुलंद कर देता है। कितना ज़रूरी है कि हमारी जुबानें अच्छा बोलने की आदि हों, हर हर मकाम पर, हर हर वक्त में ऐसे अल्फाज का चुनाव करने वाली हों। हाँ, वो कोई ऐसी बात नहीं है कि बहुत स्पेसिफिक मजलिस में अच्छा बोलना है, या पढ़ते पढ़ाते तो हमने कुछ और होना है और बाद में कुछ और होना है, नहीं, आम हालात में हर मौके पर हर एक के सामने, छुपे या जाहिर, गुस्से में या खुशी में, नाराज़गी में, दुख में, ज़बानों को अच्छे अल्फाज के चुनाव की आदत डालनी चाहिए। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका कल्बन शाकिरन व लिसानन ज़ाकिरन, ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته।